झूठा, मक्कार, बेवफा, विश्वासघाती, लोग मुझे अक्सर इन्हीं नामों से बुलाते हैं और मैं उनसे सिर्फ इतना कहता हूँ, वफादार तो कुत्ते होते हैं, शेर नहीं, क्योंकि शेर तो अपने दम पे चलते हैं और कुत्ते तो किसी के दम पे पलते हैं। हम हैं आशीष डीजे। Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. DJ ABY। अरे है बेटा, मार्केट में तुम्हारा नया बाप आया है, उसके सामने थोड़ा सोच समझ के बजाना, थोड़ा सब्र रखो बेटा। हम तुमको ठोक दिए हैं और तुमको है कई लोगों से ठुकवाना। और सुनो, जिंदगी एक सफर है सुहाना, फिर मौका मिले तो हमसे आके मरवाना। मरवावे और ठोकवावे में तो तू एक्सपर्ट है। हम हैं बदनाम बादशाह आशीष डीजे। Let's go. कि बेटा कहना यही है कि कमाल हो गया, कमाल हो गया। हिया तू हमसे लड़ा तहा, उधर हमारा ऑपरेटर तुहार मेहरारू लेके फरार हो गया। जा पहले घरे तब आया हमसे लड़ाई। जा जा जा, अरे घरे जा, जा देख। हम हैं बदनाम बादशाह आशीष डीजे। कसो बेटवा, सुना ही मेहरारू के गहना बेच के तो डीजे बनवाए यहाँ, और तोहरे डीजे पा 4 मशीन एथा बारे ज्यादा बा कि तू घूम टहर के 14 जगह मरवाए यहाँ। मांग मांग के तो तुहार कुल घर ही चलत बा। हम हैं बदनाम बादशाह आशीष डीजे।